नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे YouTube चैनल यूनिक हेल्थ टॉक्स में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आप सभी लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन भी दबाएं। बदलते मौसम में सूखी खांसी होना आम बात है। सूखी खांसी होने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि पॉल्यूशन या फिर एलर्जी। दोस्तों, कई बार क्या होता है कि हमारे नाक या गले में कोई बाहरी पदार्थ चला जाता है और उसकी वजह से हमें एलर्जी होती है और फिर हम लगातार खांसते रहते हैं। सूखी खांसी की वजह से कई बार गले में दर्द होने लग जाता है, छाती में दर्द होने लग जाता है। सूखी खांसी कई बार ठंड लगने की वजह से भी हो जाती है। वैसे तो दोस्तों, सूखी खांसी दमे या टीबी जैसे रोगों में भी हो सकती है, लेकिन आज हम टीबी से संबंधित खांसी के विषय में बात नहीं कर रहे हैं। आज हम सिर्फ बात कर रहे हैं आपकी पॉल्यूशन या एलर्जी से होने वाली खांसी के विषय में। दोस्तों, इस प्रकार की खांसी को हम घर में बिना दवाई लिए ठीक कर सकते हैं। इसके लिए हमें एक साधारण सी मुद्रा बनानी है अपने हाथों से, जिसको करने से हमें तुरंत आराम मिल जाता है। दोस्तों, आज मैं बात कर रही हूँ वरुण मुद्रा के विषय में। वरुण मुद्रा में आपने क्या करना है, आप अपनी सबसे छोटी उंगली को मोड़िए और अंगूठे से इस प्रकार टच कर दीजिए। बाकी तीनों उंगलियां आपकी बिल्कुल सीधी रहेंगी। इस प्रकार से आपकी वरुण मुद्रा बन जाती है। वरुण मुद्रा को आप 30 मिनट करिए। यदि ये पॉसिबल नहीं है तो आप सुबह 15 मिनट, दिन में 15 मिनट और शाम को 15 मिनट इस मुद्रा को करिए। दोस्तों, सूखी खांसी में यह मुद्रा बहुत अधिक कारगर है। वरुण मुद्रा से आपके शरीर में जल तत्व की कमी पूरी होती है, साथ ही यह शरीर का रूखापन भी दूर करती है। दोस्तों, हमने देखा है कई बार सूखी खांसी के साथ साथ बहुत कम मात्रा में बलगम भी निकलता है। इस प्रकार की जो समस्या है उसको दूर करने के लिए आप क्या करेंगे, आप अपने रिंग फिंगर को मोड़िए और अंगूठे के निचले भाग पे इस तरह से लगा दीजिए और अंगूठे से उंगली को दबा दीजिए। यह आपकी सूर्य मुद्रा है। इसको करने से आपकी बॉडी का तापमान बढ़ेगा, जिससे फेफड़ों में जमा हुआ कफ बाहर निकलेगा। और साथ ही वरुण मुद्रा के साथ साथ इसमें मिडल फिंगर को भी इस तरह से अंगूठे से टच कर दीजिए, जिससे आपके शरीर में जल तत्व की कमी पूरी होगी, सूखी खांसी ठीक होगी। और आपने जो मिडल फिंगर टच की है, ये हमारे आकाश को रिप्रेजेंट करती है। साथ ही हमारे शरीर में यानी कि लंग्स में स्पेस बनेगा और जो अंदर कफ जमा हुआ है वो इजीली बाहर निकल जाएगा। इसमें आपकी तर्जनी उंगली बिल्कुल सीधी रहेगी। इस मुद्रा को भी आप 10 से 15 मिनट करिए। आशा है दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा।